एक बंदर सिर पर टोकरी रखकर सड़क पर केले बेच रहा था। वह पहले एक आदमी के पास गया और विनम्रता से केले बेचने की कोशिश की, लेकिन उस आदमी ने उसे डांटकर भगा दिया। इसके बाद बंदर दूसरी ओर गया जहाँ एक युवती खड़ी थी। उसने भी बंदर को देखकर उसे भगा दिया। निराश बंदर आगे बढ़ा ही था कि एक बूढ़ी महिला ने उसे केले बेचते देखा। महिला को उस पर दया आ गई। उसने अपनी जेब से कुछ छुट्टे पैसे निकाले और एक केला खरीद लिया। बंदर पैसे लेकर वहाँ से चला गया। जब बूढ़ी महिला ने घर जाकर टोकरी खोली तो टोकरी के अंदर बहुत सारी पैसा भरी हुई थी। ये देखकर बूढ़ी महिला फुट फुट कर रोने लगी।